हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं काफ़ी दिनों के बाद वीडियो बना रहा हूँ, तो एक लाइक और सब्सक्राइब बनता ही है और साथ में आप दोस्तों को शेयर भी करो वीडियो। तो आज मैं आपके लिए लाया हूँ गैंग 13 मैग्नेटिक यूवी क्यूब। ये मैंने लिया है cubicle.com से। आप वेबसाइट चेक कर सकते हो और अगर आपको देखना है लेने से पहले तो आप उनकी ऑफिस में जा सकते हो। तो चलिए हम खोलते हैं।